खांसी दूर करने का एक अचूक उपाय आपको बताती हूँ। हरबहेड़ा, आंवला, काली मिर्च और सौंठ, छोटी पीपल, इन सभी को बराबर मात्रा में कूट पीस के चूर्ण तैयार कर लीजिए। उस चूर्ण को 3 ग्राम ले लीजिए और फिर उसे शहद के साथ धीरे धीरे इसे चाटिए, जिससे हर प्रकार की खांसी दूर हो जाएगी। ये चूर्ण प्रतिदिन 3-3 ग्राम शहद के साथ चाटने से हर प्रकार की खांसी दूर होती है।